गुड मॉर्निंग एवरीवन। अभी मैं ब्रेकफास्ट कर रहा हूँ, ड्यूटी जाने के लिए एकदम रेडी। और मेरा मिसेस देखिए। गुड मॉर्निंग एवरीवन। आप लोग कैसे हैं बताना जब हम लोग सभी अच्छे हैं। और हाँ, खाना ठंडा है बोल के मैंने खिचड़ी बना दिया। और रात में जो बिरयानी लेके आए थे वो मैं भूल गई, वो भी भूल गया था। हाँ, और अभी उसको याद आया। ये दे के खिचड़ी और मैंने अंडा फ्राई कर दिया ऑमलेट। तो वो उसको ख्याल में आया कि अरे रात में तो बिरयानी लेके आए थे, तो बोल रहा है कि वो गर्म कर देती, वो गर्म कर देती, इसलिए ये टेस्टी नहीं हुआ। वो भी टेस्ट करे, ठीक है। कितना मज़े से खा रहे हैं ना। यहाँ पर मेरे लिए रख दिया खिचड़ी और अंडा फ्राई थोड़ा सा रख दिया, और फिर खा रहे हैं बिरयानी। देखिए फिर बिरयानी में थोड़ा टेस्ट कर लूँ। अच्छा है। टेस्ट है। देखते खाना भी हो रहा है। यहाँ पर चिकन, यहाँ पर सजना, आलू, देखिए टमाटर चटक, यहाँ पर चटनी, और यहाँ पर है करेला, आलू, फिर भाजी। खाना बनाना हो गया, अभी जा रही हूँ नहाने। आ रहे हैं अभी, यहाँ से देखा वो आ गया, अभी खाना बना उसको देखती हूँ। आ गया मेरा हीरो, आ गया मेरा हीरो आ गया। मेरे मिसेस ने इतना आइटम बना लिया। चलो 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 बैठो, आओ। मेरा मिसेस भी बैठा है साथ में, देखिए। चिकन नहीं खाती, ओह। चिकन है, मैंने अंडा फ्राई किया, वो खा लिया। वो चिकन चिकन टाइम हो गया अभी। टाइम हो गया। आके थोड़ा सा आराम कर रहा है अभी। टाइम हुआ। एकछिन त सुत्नुपर्छ है पापा। यहाँ पर क्या है? तो वो चला गया अभी ड्यूटी। पिता भाई का नाम है कोफारिस्ट। और ये कफ सिरप खाऊंगी और थोड़ा सा आराम करूंगी। अभी बचे 15 मिनट बाकी है, तो मैं थोड़ा सा आराम करूंगी। तो अभी शाम का बजे है 6:15। मैं पूजा करूँगी। थोड़ा सा सोया था, बोला ना जो कफ सिरप खाते इतना नींद लगता है। अभी मैं पूजा करने जा रही हूँ, ड्रेस चेंज कर लिया। तो चलिए। हे भगवान, हे भगवान, हे बाबा, हे भगवान, हे माँ। देखिए पूजा करना भी हो गया।
हे भगवान। तो पूजा करते ही फिर वो दीदी आई, हम लोग के घर के यहाँ पड़ी है, 2 घर छोड़ के वहाँ पड़ी है। आप लोग को बोला था कि वो दीदी बेंगलोर में है, चली गई है वो दीदी ने, और कल में आया वो दीदी। तो वो दीदी ने मेरे लिए ये देखिए ये वाला मोती का चूड़ी लेके आई, और हाँ मजा का सनी है, सासू माँ के लिए भी लेके आया। वो दीदी जहाँ भी जाती है हम लोग के लिए कुछ ना कुछ लेके आती है। तो मेरे बेटी के लिए फिर कान का लेके आई यहाँ, और देखिए ये मिठाई भी लेके आई, देखिए ये मिठाई भी लेके आई। पापालाई पनि राखिदिनु, कम्ती पिरो हाले नानी, ज़्यादा मिर्च मत डालना, थोड़ा सा डालना बेबी, कल में थोड़ा ज़्यादा हुआ था। देखिए कुछ बनने से ही फिर देखिए मोबाइल में आ गए, स्नैपचैट। यो कफी बनाएको यत्रो, चिली चिता खानु बनता है, थोड़ा सा खाना तो बनता है। हे भगवान, कोल्ड कॉफी, फेरि चिसो खानु थालिस्? धुलाई खोज्दैछ जस्तो लाग्दैछ। यस्तो चिसो नानी आइसहालिस्? अन्त हे डट्टुली, कसम हालेको छुइनँ। ए भगवान, तपाईँ मैले हेर्नु कसम हालेको छुइनँ। आइस नहालिकन कसरी चिसो भयो पानी? चिसो दुध आइस हाल्दैछ होइन अन्त अरू बेला? बाबा आइस उयसमा हालेको थिएछ होला नि, डिपमा हालेको थिएछ नि? धुला खानु मन लाग्दैछ? म लिन्छ आफै यस्तो गर्नु। फोकले नि चलेर अब फिर रात का खाना शुरू। पापा तो आउँछु त ठीक है। आटा गूंद के रखा था फ्रीज में, इससे बनाऊंगी कुछ अभी। तो क्या हो रहा है आज का डिनर? क्या आलू का झोल? अच्छा। और मेरा तो यहाँ फेवरेट है ओ आज क्या पूरी? चिकन के दिन का चिकन के दिन का है। अभी आ गया। वो दिखाओ सच्ची नानी ने रख दिया। अभी आया फ्रेश होके। हाँ ये खाना है, अभी ये खाना है। तुम भी खाओ तो, ये ऐसा करके खाओ तो। हाँ बेटी ने तो चॉपस्टिक से, बेटी ने देखिए चॉपस्टिक से खाओ। हाँ चॉपस्टिक से, अरे मैं नहीं सकूंगा ये, नहीं सकूंगा। ऐसा करके ओ बेटी ने रख दिया, बेटी ने रख दिया ना ये। बेटी ने बनाकर रख दिया मेरे लिए। साढ़े 9 तो बज गए, 9:30 तो बज गए। अभी बजा क्या? कैसे जाओगे? इसका इतना हलवा टाइट हो गया है ना अभी। सुबह 7 बजे, उसके बाद में फिर 10:30 बजे। सुबह 7 बजे जाके कितना बजे आते हो तुम? 8:30 9? 8:45 में आते, फिर 10:30 में जाते, तो 9:30 में आते, तो फिर होगा खाने के लिए आते दिन में। दोपहर को कितना
3 बजे आज 3 बजे आएको होइन 2 बजे आयो बज्नु 3:30 बजे आयो म तो ऐसा काम करने से होगा बीबी को तो टाइम देना पड़ेगा ना मेरा बाजार में काम है वो सही बात है ठीक है टेस्टी बहुत तीखा बाप रे बहुत तीखा हो गया और तीखा था कम इसमें आलू मिले रोटी बाप रे अभी रात का डिनर ले रहा हूँ चलो तुम भी आओ पूड़ी चिकन आलू का ग्रेवी है टेस्टी है अच्छा लगता है उसके बाद पूड़ी 2 ले लिया उसके बाद थोड़ा चावल लेंगे चावल दाल बस और क्या चाहिए हाँ हाँ और क्या चाहिए और क्या चाहिए बोलिए अगर मुख मीठा करना है तो यहाँ पर ही है मुख मीठा कर लीजिए और क्या चाहिए बोलिए सभी तो यहाँ पर और क्या चाहिए क्या ना दीदी ने लेके आया बोला था मैंने ओ बोला ओ दीदी ने लेके आया बेंगलोर से दीदी थैंक यू दीदी हाँ टेस्टी है दीदी थैंक यू वो दीदी हम लोग का वीडियो देखते हैं हाँ वीडियो नहीं डालने से पूछते हैं आज क्यों वीडियो नहीं डाला बैंगलोर से भी वहाँ पर भी हाँ बेंगलोर से लेके आया तो बैंगलोर से जब भी आते हम लोग के लिए कुछ ना कुछ गिफ्ट तो लेके आए देखो मेरा ही लाइक ओ ये देखा है वो नहीं उस बार भी लेके आया था ना ये बार आमालाई यसो मोटो मोटो ल्याइदिएछ नानीमा कानको ल्याइदिएछ ठीक है